हेलो फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी कि खांसी होने पे किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरी देखें, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करें। जब तक आप पूरा नहीं देखेंगे तो आपको पता नहीं चल पाएगा, तो वीडियो को पूरा देखें। तो फ्रेंड्स, खांसी होने पे किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊँगी। तो सबसे पहले मैं बताऊं कि यदि आपको खांसी हुआ है, ठंड के दिनों में खांसी होना तो आम बात है, तो हम बार बार डॉक्टर के पास तो नहीं जा सकते, इसलिए कुछ सावधानियां बरतनी जरूरी है जो मैं बता रही हूँ। तो यदि आप उससे बचाते हैं तो आपको खांसी की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड, सबसे पहले करना कि यदि आपको खांसी हुआ है तो आप दूध और दूध से बने चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि दूध से कफ बनाता है। यदि आप दूध पीते हैं, दूध ठंडा हो या गर्म हो, खांसी में दूध का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यदि आप दूध का सेवन करते हैं तो दूध से होता है क्या कि कफ और बनता है और आपको ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए दूध नहीं पीना चाहिए और दूध से बने जितनी भी चीज़ें हैं उनका सेवन नहीं करना चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो खांसी से बहुत जल्दी राहत हो जाएगा और आपको खांसी में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। फ्रेंड्स, अगला उपाय, यदि आपको खांसी है, ज़्यादा खांसी हो गया है, तो आप ठंडे फ्रूट का सेवन बिल्कुल ना करें। जी हाँ दोस्तों, यदि जैसे ठंडे फ्रूट में आप जैसे ऑरेंज हुआ वगैरह, पोमेग्रेनेट हुआ यानी कि अनार, इन सब चीज़ों का यदि आप सेवन करते हैं जूस का, तो इससे आपका गला यानी कि जो होता है और खांसी हो जाएगा, खांसी की प्रॉब्लम हो जाएगा, तो और ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। तो आपको फ्रूट्स यानी कि ठंडे जो ज़्यादा फ्रूट होते हैं उन्हें भी सेवन नहीं करना चाहिए। ठंड के दिनों में उनसे बचना चाहिए और खांसी की प्रॉब्लम है तो और उन्हें सेवन नहीं करना चाहिए। सब्जियों में मैं ले लेती हूँ कि सब्जियों में ज़्यादा जो ठंडे सब्जी होते हैं, तो यदि आपको खांसी की प्रॉब्लम है तो उन चीज़ों का भी सेवन आप नहीं करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। क्योंकि ज़्यादा आप ठंडे का सेवन करेंगे तो खांसी की समस्या और हो जाएगी और आप परेशानी हो सकता है खांसी में। तो इन चीज़ों का आप सेवन ना करें। फ्रेंड्स, खांसी होने पे किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिससे आपका खांसी जल्दी ठीक हो सके। तो सबसे पहले मैं बताऊँ कि यदि आपको खांसी हुआ है तो आपको करना क्या है। खांसी में आप सेवन कर सकते हैं, जैसे कि आप गर्म चीज़ों का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि आप जब गर्म चीज़ों का सेवन करेंगे तो आपका जो कफ है, बलगम है ज़्यादा, वो आपको कफ निकल जाएगा गर्म चीज़ों का सेवन करने से और खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो जितना हो सके गर्म चीज़ों का सेवन करना चाहिए, जिससे खांसी आपका जल्द ठीक भी हो जाएगी और आपको ज़्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो मैं बताऊंगी यदि आपको खांसी हुआ है तो आप क्या कर सकते हैं। जिन चीज़ों का मैं फॉलो करती हूँ खांसी होने पे, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो आप भी फॉलो करके आसानी से खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, आपको लेनी ही थोड़ी सी अदरक, और अदरक को आप कद्दूकस कर ले यानी कि अच्छी तरह से कुचल ले, और उसको 1 गिलास पानी लेना है आपको, और पानी को थोड़ा गुनगुना होने दे। उसके बाद उसमें अदरक को कुचल कर डाल दे और उसमें आपको डालना है काली मिर्च, 3 से 4, या जितना आप काली मिर्च यानी कि लेने सकते हैं तो आप उतना डाल सकते हैं। कोई ज़्यादा मतलब करवा, क्योंकि काली मिर्च ज़्यादा करवा तीखा होता है, तो आप उतना जितना मतलब हो सके आप उतना उसमें डालकर सेवन कर सकते हैं। तो थोड़ी सा आप उसमें काली मिर्च डाल लें और उसको अच्छी तरह से कुचल कर, और उसमें सेंधा नमक, हो सके तुलसी का पत्ता यदि आप डालना चाहते हैं तो तुलसी का पत्ता भी थोड़ी सी डाल सकते हैं, और उसको आप गैस ऑन करके अच्छी तरह से उसको पकाना है। फ्रेंड्स, उसको जब पकाना इतनी देर है जब तक कि पानी 1 गिलास का आधा गिलास ना हो जाए। जब आधा गिलास तक पानी हो जाएगा तो उसको आपको ठंडा होने दें। फ्रेंड्स, याद रखना है कि पानी ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, हल्का गुनगुना पानी रहना चाहिए, और गुनगुने को आप थोड़ी थोड़ी देर में यानी कि पीते रहे। यदि आप ऐसा करते हैं तो खांसी इससे बिल्कुल ठीक हो जाती है और आसानी से आप इसका सेवन करके खांसी को दूर कर सकते हैं। यदि आप इतना नहीं करना चाहते हैं तो एक छोटी सी मैं टिप्स बताऊंगी कि यदि आपको खांसी हो गया है तो आप सुबह शाम शहद यानी कि हनी का सेवन करें। 1 चम्मच आप हनी सुबह और शाम लें। यदि आप ऐसा करते हैं तो 2 से 3 दिन में ये खांसी ठीक हो जाती है, क्योंकि हनी गर्म होता है और खांसी के लिए हनी रामबाण घरेलू उपाय है। आप इसे आसानी से करके, क्योंकि हनी खाने से यानी कि शहद खाने से तो बहुत बीमारियों को आप ठीक कर सकते हैं यदि प्रतिदिन शहद का सेवन करते हैं तो, लेकिन खांसी इससे बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो आप प्रतिदिन सुबह शाम यदि आपको खांसी हुआ है तो 2 से 3 दिन ही लेंगे तो खांसी आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि यदि आपको खांसी हुआ है तो किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और खांसी हुआ है तो किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो उम्मीद है कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है
तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उससे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आएगा उससे भी प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो लाऊंगी वो आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, बाय बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।